कैन बी थ्रोन इनटू विशिंग वेल फॉर लूट। अबे विशिंग वेल कहाँ है? मुझे दो, मुझे विश मांगनी है। क्या वैस मांगेगा तू? बताना तो जरा एक बार। तुझे दूं जो ये तू वैस मांगेगा है भाई? ओली से सामदी। मेरे भाई सुन, मत देख ये सपना मत देख। कल ही उसको बॉब के साथ स्कूटी में घूमते हुए देखा और स्कूटी वो चला रही थी, बॉब पीछे से उसकी कमर पकड़ रहा था। मुझे मार के क्या होगा? मुझे मार के क्या होगा भाई? हैं? सच सच बदल जाएगा? हैं? ये बात बदल जाएगी कि वो स्कूटी चला रही थी और पीछे से और बॉब ने उसको पकड़ रखा था? हैं? बता ना।